सर्दी जुकाम में क्या ज्यादा असरदार है, तुलसी या अदरक? दोनों काम करते हैं, लेकिन अलग तरीके से। तुलसी नेचुरल एंटीबायोटिक है जो कोल्ड, कॉफ और कंजेस्शन से राहत देती है। अदरक बॉडी को गर्म रखता है, थ्रोट इन्फेक्शन और इम्यूनिटी बूस्ट में जबरदस्त असर करता है। अगर आपको चाहिए रिलीफ फ्रॉम कोल्ड एंड कॉफ तो तुलसी टी पिएं, और अगर चाहिए स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी एंड वार्मथ तो जिंजर टी बेस्ट है। तो बताओ, आप टीम तुलसी हो या टीम जिंजर? कमेंट में लिखो और विंटर हेल्थ टिप्स के लिए सब्सक्राइब करो।